بسم الله الرحمن الرحيم ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ابھی ہم باضابطہ زیڈن ٹاور کی طرف موو کر رہے ہیں, زیڈن ٹاور بن کی طرف موو کر رہے ہیں. اور سب سے پہلے دنیا میں کہیں بھی مکان بنتا ہے, گھر بنتا ہے, پلازا بنتا ہے, تو پوچھا یہ جاتا ہے کہ یار اس کا آرکیٹیکٹ کون ہے, کس بندے نے اس کو ڈیزائن کیا ہے, پلینر کون ہے, اس کا پروفائل کیا ہے, اس کی ورتھ کیا ہے. تو میں چاہوں گا زیڈن ٹاور کو, جو ایک پروفیشنل ٹیم جنہوں نے فیصل ہلز کو اس سے پہلے بھی پروجیکٹ ڈیزائن کر کے دیے, جنہوں نے اسلام آباد کو بہت سے پروجیکٹ ڈیزائن کر کے دیے, پروجیکٹ کافی ان کے مکمل بھی ہوئے اور کچھ پروجیکٹس جو ہیں وہ تکمیل کی جامنب گامزن ہیں, ان میں سے ایک شاندار پروجیکٹ زیڈن ٹاور ون بھی ہے. میں دعوت اسٹیج دوں گا اسفن یار اور شہریار کو کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور آپ کے ساتھ اپنے ایکسپیرینس شیئر کریں کہ وہ کیا ڈیزائن کر رہے ہیں آپ کے لیے. ہمارے لیے پروجیکٹ کا بڑا ہونا یا چھوٹا ہونا ڈیپینڈ نہیں کرتا, اس کا اچھا ڈیزائن اور ایفیشینٹ ڈیزائن اس کا ڈیپینڈ کرتا ہے. جیسے کہ زیڈن ٹاور ون ہے, فیصل ٹاؤن میں ہمارا پروجیکٹ لاسٹ اورس, فیصل ہلز کے اندر ہماری آرچ اور یہ جامع مسجد سب سے ایک مائنار اور یونیک پروجیکٹس میں سے آتے ہیں. اسی طرح سے اسی کنسیڈریشنس کو ہم نے رکھتے ہوئے زیڈن ٹاور ون کو بھی ایک یونیک اپروچ کے ساتھ ہم نے ڈیزائن کیا تھا. میں گزارش کروں گا سی ای او زبان ایسوسی ایٹ طاہر زبان صاحب سے کہ وہ آئیں اور تھوڑے سے خوبصورت الفاظ جو ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. آپ سب کی ڈھیر ساری تالیوں میں طاہر زمان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. اس سے پہلے ہم میں نے زمان ایسوسیٹ اینڈ بلڈر نے تقریباً 15 سال سے چھوٹے پروجیکٹ کر رہے ہیں اور کمرشل پہ ہم پہلی دفعہ جا رہے ہیں اور انشاءاللہ یہ کمرشل بہت خوبصورت ہوگا. یہ کمرشل 3 سائڈوں کا کارنر کا ہے اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتانا یقین دلانا چاہتا ہوں آپ لوگوں کو کہ کوالٹی میں کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. انشاءاللہ ہم اس کو جلد کمپلیٹ کریں گے اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے انشاءاللہ 2 سال کے اندر اندر اس کو کمپلیٹ کر لیں گے. میں آپ لوگوں کو دوبارہ ایک دفعہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم مٹیریل میں کمپرومائز نہیں کریں گے اور انشاءاللہ اس کو بہت جلد ڈیلیور کریں گے. اور میں کچھ مخصوص منٹ چاہوں گا اسپیشلی ان دوستوں کے جو ہر جگہ پہ ناصر گوندل صاحب سے قدم ملا کے کھڑے ہوتے ہیں. پی جی مارکیٹنگ کے سی او سردار ایاز صاحب سے گزارش ہے کہ کائنڈلی اسٹیج پہ تشریف لائیں اور اپنے چند خوبصورت الفاظ ہمارے ساتھ شیئر کریں. آپ سب کی ڈھیر ساری تالیوں میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم.
मेरे बुजुर्गों भाई और साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले नासर गोंदल साहब, ताहिर जमान साहब, शमर जमान साहब और इनकी तमाम टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज आपने अपने जडन टावर का इफ्ताह किया। मैं अपनी तमाम टीम की तरफ से और जो डीलर कम्युनिटी उनकी तरफ से आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाल्लाह ताला हम आपके साथ इस प्रोजेक्ट में आपके शाना बशाना खड़े हैं। वैसे तो आपको ज़रूरत नहीं है किसी और की, क्योंकि माशाल्लाह आप खुद इतनी अच्छी मार्केटिंग करते हैं, नासर गोंदल साहब स्पेशली और आपकी टीम ताहिर जमान साहब। मेरे ख्याल में आप थोड़ा बहुत मौका लोगों को भी दें ताकि लोग भी सेल कर सकें। नासर भाई की वैसे ही बड़ी खिदमात हैं इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी को बूस्ट करने के लिए। हम इंशाल्लाह ताला मिलके नासर भाई, ताहिर जमान साहब और इनकी टीम के साथ आगे कुछ प्रोजेक्ट्स ला रहे हैं। इंशाल्लाह ताला आपको जिस तरह हमारे डिज़ाइनर भाई ने बताया कि फ्यूचर को मद्देनज़र रखते हुए डिज़ाइन किया गया, इंशाल्लाह ताला स्टेट ऑफ द आर्ट किस्म की बिल्डिंग हम इंशाल्लाह इस्लामाबाद में लॉन्च करेंगे इसी टीम के साथ। मैं अपनी तरफ से तमाम आने वाले लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ और नासर भाई, ताहिर जमान भाई को एक दफ़ा फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह पाक आपके इस कारोबार में बरकत अता फरमाए और आपको कामयाबी अता फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच जी, जजाकल्लाह खैर। अब आते हैं क्रीम की तरफ। क्रीम क्या है? जो बंदा भी प्लाजे को देखता है, आर्किटेक्ट बहुत शानदार, जमान बिल्डर्स लाजवाब, पीछे मार्केटिंग की यकीन दहानियां आउट क्लास, लेकिन सवाल ये पैदा होता है अगर हम इन्वेस्टमेंट करें, अगर हम कोई शॉप परचेज करें, वन बेड टू बेड थ्री बेड अपार्टमेंट की तरफ जाएं, या यहां पे हम अपना ऑफिस इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से लेते हैं, तो हम कमाएंगे कैसे, पैसा कैसे आएगा? और पैसा एक ऐसी चीज है जो सबको अच्छा लगता है। इन सारी बातों का जवाब देने के लिए प्रोजेक्ट से आप कैसे अर्न कर सकते हैं, आपके लिए कैसे प्रॉफिटेबल होगा, मैं दावत स्टेज दूंगा सीईओ गोंदल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग जनाब नासर गोंदल साहब को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी तरफ से और अपने पार्टनर जनाब ताहिर जमान साहब की तरफ से आप तमाम दोस्त अहबाब जो इस तकरीब में, आज गर्मी का भी मौसम है, दोपहर को अब यहाँ पे तशरीफ लाए, मैं तहे दिल से आप तमाम दोस्त अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ। और इसके अलावा बड़े खूबसूरत अंदाज में जो हमारे आर्किटेक्ट हैं, उन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में इस कमर्शियल टावर के बारे में ब्रीफिंग दी है। और इसके अलावा ताहिर जमान साहब जो मेरे पार्टनर हैं, उन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में आपको बताया कि हम लोग कंस्ट्रक्शन के ऊपर किसी किस्म की कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। और कोई भी कमर्शियल प्रोजेक्ट होता है उसमें दो तीन चीज़ें मेन, उसकी जो खूबसूरती होती है या उसको बाकी हाउसिंग, बाकी जो कमर्शियल प्रोजेक्ट्स हैं उनसे वो मुनफरिद इस वजह से होता है, नंबर वन सबसे पहले उसकी लोकेशन होती है और नंबर टू उसकी कंस्ट्रक्शन होती है। तो ये दो चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के फजल व करम से इस वक्त यहाँ पे फैसल हिल्स के मेरे बहुत सारे दोस्त जो डीलर भाई हैं, जो ओनर हैं, यहाँ पे अपना अपना कमर्शियल प्रोजेक्ट यहाँ पे बना रहे हैं, वो सब इस बात की गवाही देंगे कि हमारा जो कमर्शियल है वो अल्हम्दुलिल्लाह इस मरकज का सबसे खूबसूरत प्लॉट है। और उसकी वजह, इसकी फ्रंट वाली साइड पे भी, फ्रंट पे दोनों साइड हम लोग फ्रंट इसको कहेंगे कि फ्रंट वाली साइड पे भी इसकी बहुत वसी पार्किंग है और बैक वाली साइड जो मरकज का फ्रंट है उसके ऊपर भी वसी पार्किंग है। तो इस वजह से मैं समझता हूँ कि ये बाकी जो कमर्शियल है उनसे हमारा अल्हम्दुलिल्लाह लोकेशन जो है वो अच्छी है। फिर सेकंड, हमने इसकी जो प्राइसेज हैं वो हमने आज से तकरीबन कोई मेरे ख्याल में 7 महीने हो गए हैं, 7 महीने पहले हमने इसकी प्राइसेज रखी थी और उस वक्त वो प्राइसेज जो है वो फैसल हिल्स के अंदर जो 5 मरले का कमर्शियल प्लॉट था वो उस वक्त 20 से 22 लाख रुपए का था। जब हमने इसकी जो ग्राउंड फ्लोर की शॉप है उसका रेट जो है वो 29,000 रुपये पर स्क्वेयर फीट रखा था। तो चूंकि रेजिडेंशियल एरिया का जो रेट होता है उसका और कमर्शियल एरिया का आपस में एक मुताबिकत होनी चाहिए, तो हमने उस प्राइस जो एक तनासिब था उसके हिसाब से हमने 29,000 रुपये पर स्क्वेयर फीट इसका जो प्री लॉन्चिंग प्राइसेस थे वो हमने रखी। और लेकिन उस वक़्त मार्गला एवेन्यू जो है वो उसका कोई नामो निशान नहीं था। और उसके बाद जब मार्गला एवेन्यू का प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने इफ्तिताह किया
और आपकी मरगले एवेन्यू के वहाँ पे इफ्तिताह के बाद जो है दो हाउसिंग प्रोजेक्ट जो है उनमें बूम आया प्राइसेस के लिए साल से। एक आपका B17 जो मल्टी प्रोफेशनल कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी है और दूसरा आपका ये चौधरी मजीद साहब का फैसल हिल्स। यहाँ के 5 मरले का प्लॉट जो है वो 20 से 25 लाख रुपए जिसका रेट था उसकी प्राइस इस वक्त जो है वो 50 से 60 लाख रुपए हो चुकी है, लेकिन हमने अपनी प्राइसेज 1 रुपया भी नहीं बढ़ाई। जो मैं समझता हूँ इस पूरे प्रोजेक्ट का सबसे रीजनेबल जो प्रोजेक्ट है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा है, और उसी वजह से मैं आज अपने तमाम दोस्त अहबाब इन्वेस्टर्स, अपने क्लाइंट्स, अपने जो करीबी मेरे दोस्त अहबाब हैं, स्पेशली जो मेरे साथ इन्वेस्टर्स हैं या मेरे पार्टनर जनाब तैर जमान साहब के साथ जो इन्वेस्टर हैं, जिन्होंने हमारी सिर्फ जबान के ऊपर, हमने कमर्शियल प्रोजेक्ट आज स्टार्ट की है, क्रेडिबिलिटी हमारी बनेगी इस कमर्शियल की आज से कि हम लोग शुरू कर लें। मैं उन तमाम दोस्त अहबाब का तह दिल से मशकूर हूँ और एक बार फिर मैं उनके लिए ज़ोरदार आप तमाम भाइयों से क्लैपिंग भी चाहूँगा जिन लोगों ने हमारी बात के ऊपर यकीन करके इसमें एडवांस बुकिंग करवाई है। ये मैं समझता हूँ कि हमारी अल्लाह पाक के फजल व करम के बाद ये हमारी बहुत बड़ी कामयाबी थी कि हमारा 70% जो प्रोजेक्ट है कमर्शियल प्लस अपार्टमेंट वो हमारे सोल्ड हो चुके हैं, और इंशाल्लाह एक बार फिर आप तमाम दोस्त अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ। जैसे तैयब जमान साहब ने कहा इंशाल्लाह 2.5 साल का हमने टाइम दिया है, 2.5 साल के अंदर इंशाल्लाह हम लोग जो है वो इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करेंगे और कंस्ट्रक्शन में किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, क्वालिटी को मेंटेन रखेंगे। और सेकंड बात, हमने जो अपने क्लाइंट्स को, अपने इन्वेस्टर्स को रीसेल गारंटी दी है उसका भी हम लोग इंशाल्लाह पूरी जिम्मेदारी के साथ आप तमाम दोस्त अहबाब के साथ रीसेल में भी आएंगे। एक दूसरी हमारी अनाउंसमेंट है जी, हमारा अल्हम्दुलिल्लाह Top 10 Plaza के नाम से फैसल टाउन सी ब्लॉक के अंदर हमारा कमर्शियल, उसकी बुकिंग हमने स्टार्ट कर दी है और उसमें प्री लॉन्चिंग प्राइसेस के ऊपर हमारे पास चीज़ें अभी अवेलेबल हैं और अगले इंशाल्लाह मैक्सिमम 20 से 25 दिन के अंदर जो है हम लोग उसका भी प्रॉपर काम शुरू कर देंगे। अगर कोई दोस्त जो है वो, अच्छा उसके हवाले से मैं थोड़ी सी बात करूँ, जिस तरह हमारे इस मरकज का ए ब्लॉक का सबसे खूबसूरत प्लॉट जो है जिसके ऊपर हम लोग कंस्ट्रक्शन करने जा रहे हैं, इसी तरह फैसल टाउन जो है उसके सी ब्लॉक का सेम इसी लोकेशन का हमारा अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत तरीन प्लॉट है, उसके फ्रंट के ऊपर भी पार्किंग है, 3 साइड कॉर्नर है, बैक साइड के ऊपर भी बहुत वसी पार्किंग है और वहाँ पे भी हमारा सेम इसी तरह का कमर्शियल 90x60 उसका साइज है और प्री लॉन्चिंग प्राइसेस के ऊपर उसमें भी हमारे पास चीज़ें अवेलेबल है। इंशाल्लाह पिछले 17-18 साल से हम लोग रियल स्टेट जो मार्केट है उसमें काम कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से एक अच्छा कोशिश की है कि अच्छी सर्विसेज अपने क्लाइंट्स जो हैं, अपने इन्वेस्टर्स जो हैं उनको अच्छी सर्विसेज देने की कोशिश की है। आइंदा भी आप तमाम दोस्त अहबाब के साथ वादा है, जो लोग इस वक्त हमारे साथ एज ए कंस्ट्रक्शन में इस कमर्शियल टावर के अंदर जिन लोगों ने हमारे साथ पार्टिसिपेट किया है, इन्वेस्टमेंट की है, इंशाल्लाह आप तमाम दोस्त अहबाब के साथ वादा है कि इंशाल्लाह ठीक 2.5 साल बाद इसी तरह एक यहाँ पे इवेंट करेंगे और वो इवेंट होगा कंप्लीशन का, इसी टावर को अल्लाह पाक के फजल करम से कंप्लीट करेंगे और आप तमाम दोस्त अहबाब को एक बार फिर यहाँ पे दावत देंगे और वो दावत होगी कि हमने जो वादा किया था वो अल्लाह पाक के फजल करम से हमने पूरा कर दिया। और इस वक्त मैं मेरी आप तमाम दोस्त अहबाब से एक बार फिर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ दुआ के लिए।